फेलो स्टूडेंट्स देखो ये ध्यान आप अगे चलते हैं हम अगे अपना सिक्स ए बहुत चंगी तरह कर लिया है ठीक है। ये वाली एक्सरसाइज सी ओंदी उम्मीद करदा वी सारे क्वेश्चन निकल गए होणगे। फिर भी होया तां प्लीज रिक्वेस्ट आ के लिख के भेज दिया करो क्वेश्चन ग्रुप दे विच जां परसनली भी पा दिया करो तुसीं ठीक है। ग्रुप विच तां तुसीं मैसेज नहीं कर सकदे ओपन नहीं किया होया सारे लिए ਤੁਸੀਂ ਪਰਸਨਲੀ ਮੈਸੇਜ ਪਾ ਦਿਆ ਕਰੋ ਬਈ ਆਹ ਵਾਲਾ ਕੁਸਚਨ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਿਆ ਫਿਰ ਉਹ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਵਾਲੇ ਲੈਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਹੋ ਜਾਇਆ ਕਰੂ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਆਫ ਸਿਸਟਮ ਆਫ ਲੀਨੀਅਰ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਇਨ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਇਨ ਵਨ ਵੇਰੀਏਬਲ। ਅੱਗੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਮੋਸਟਲੀ ਵਨ ਵੇਰੀਏਬਲ ਹੀ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਚੀਜ਼ ਬਣਾਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਸੀ ਸਿੰਗਲ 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 ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਉਸੇ ਵੇਰੀਏਬਲ ਸਿੰਗਲ ਹੀ ਹੈ ਬਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨਸ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਦੋ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਲਗੋਰਿਥਮਿਕ ਅਪਰੋਚ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸਿਸਟਮ ਆਫ ਲੀਨੀਅਰ ਇਨੀਕੁਏਸ਼ਨ ਐਂਡ ਸੋਲਵ ਈਚ ਆਫ ਦੀ ਇਨੀਕੁਏਸ਼ਨ ਗੈਟ ਦੀ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਸੈਟ ਆਲਸੋ ਰੀਜ਼ਨਡ ਦੈਨ ਇਨ ਰੀਅਲ ਲਾਈਨਸ ਰੀਅਲ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾ ਦੇਣਾ ਵਾ ਇੰਟਰ ਓਬਟੇਨ ਦੀ ਇੰਟਰਸੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਦਾ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਸੈਟ ਓਬਟੇਨਿੰਗ ਆਫ ਸੈਟਸ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਦੋ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਇੰਟਰਚੇਂਜਿੰਗ ਕਰਦੇ ਸੀ ਇੰਟਰਸੈਕਟਿੰਗ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਸਾਂਝਾ ਆਉਂਦਾ ਦੀ ਸੈਟ ਵਿੱਚ ਓਬਟੇਨ ਇਨ ਸਟੈਪ ਇਜ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਓਬਟੇਨ ਕਰੂਗਾ ਸਟੈਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰਾਇੰਗ ਦੀ ਗ੍ਰਾਫ ਆਫ ਦਾ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਆਫ ਸੈਟ ਤੇ ਓਬਟੇਨਿੰਗ ਦੀ ਇੰਟਰਸੈਕਟਿੰਗ ਆਫ ਦਾ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਆਫ ਸੈਟਸ ਮੇਨ ਪੁਆਇੰਟ ਇਹ ਵਾਲਾ ਵਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਸੈਕਟਿੰਗ ਕਰਨਾ ਵਾ ਵੇਖਣਾ ਵੀ ਕਿਹਦਾ ਕਿਹਦੇ ਵਿਚਾਰੇ ਜਾਂ ਕਿੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਵਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਸੋਲਵ ਕਰਕੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਫੋਰ ਐਗਜਾਮਪਲ ਆਹ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆ ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਅਲੱਗ ਕਿਊਸ਼ਨ ਆ ਅਲੱਗ ਕਿਊਸ਼ਨ ਆ ਇਹ ਤੋਂ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਤੇ ਇਹ ਤੋਂ ਐਕਸ ਦੂਜੀ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਦੋ ਕਿਊਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈਆਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਐਕਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੋ ਨਿਕਲਿਆ ਆ ਦੋ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦੋ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਦੋ ਮਤਲਬ ਕਿ ਦੋ ਤੋਂ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਤੱਕ ਲਾਈ ਕਰਦਾ ਦੋ ਤੋਂ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਤੱਕ ਲਾਈ ਕਰ ਗਿਆ ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗ੍ਰਾਫ ਮੈਨਸ਼ਨ ਕਰਤਾ ਨਾਲ ਹੀ ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਦੂਸਰੀ ਕਿਊਸ਼ਨ ਆ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਲੈਸ ਦੈਨ ਸਿਕਸ ਆਈ ਸਿਕਸ ਤੇ ਲੈਸ ਦੈਨ ਬਣਾਦਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਕਲੀਅਰਲੀ ਦਾ ਇੰਟਰਸੈਕਟਿੰਗ ਆਫ ਦਾ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਆਫ ਦੀ ਸੈਟ ਇਜ਼ ਟੂ ਟੂ ਸਿਕਸ ਠੀਕ ਹੈ। ਵੇਖੋ ਇੱਧਰ ਉਹ ਦੋ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਨੂੰ ਲਾਈ ਕਰਦਾ ਇਹ ਛੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਲਾਈ ਕਰਦਾ ਪਰ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਲਾ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਸਾਂਝਾ ਕੀ ਆਇਆ ਦੋ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਛੇ ਤੱਕ ਤਾਂ ਸਾਂਝਾ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਉਹਦੀ ਫਿਗਰ ਬਣਾ ਦੇਣੀ ਹੈ ਦੋ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਛੇ ਤੱਕ ਠੀਕ ਹੈ। ਦੋ ਵੀ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਛੇ ਵੀ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਔਰ ਲੈਸ ਦੈਨ ਜੋ ਵੀ ਆ ਇਕੁਅਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟਰਸੈਕਟਿੰਗ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਆ ਉਹ ਬਣਾ ਦੇਣਾ ਤੇ ਸੋਲਵ ਕਰ ਲੈਣਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਕਰਨੇ ਸਾਰੇ ਕੁਸ਼ਚਨ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਐਗਜਾਮਪਲ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਆਹ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ। ਦੋ ਇਕੁਏਸ਼ਨਸ ਨੇ ਇੱਕ ਏ ਵਾਲੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਇੱਕ 11 ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਏ ਵਾਲੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲੀ ਚੱਕ ਲੈਣੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ। ਟੂ ਐਕਸ ਪਲੱਸ ਐਕਸ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਲਿਜਾਣ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਡਾਇਰੈਕਟ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤਾ ਉੱਦਾਂ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ। ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਫੋਰ ਫੋਰ ਤੋਂ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਤੱਕ ਗ੍ਰਾਫ ਬਣ ਗਿਆ ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਦੂਸਰੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਲੈ ਲਈ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਐਕਸ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਔਰ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਟੂ ਆ ਗਿਆ ਦੋ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਤੇ ਦੋ ਹੀ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਹੁਣ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਸੈਕਟ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਚਾਰ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਚਾਰ ਤੋਂ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਤੇ ਦੋ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਚਾਰ ਤੋਂ ਹੀ ਵੱਡਾ ਵਾ ਦੋ ਤੋਂ ਤਾਂ ਨੋ ਡਾਊਟ ਆਪੇ ਵੱਡਾ ਹੋਊ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇੰਟਰਸੈਕਟਿੰਗ ਕੀ ਆਊਗਾ ਚਾਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਤੱਕ ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਹੀ ਗ੍ਰਾਫ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਵੇਖ ਲਿਆ ਇਹਦੇ ਚ ਪਹਿਲਾਂ ਆਉਂਦੇ ਚ ਗ੍ਰਾਫ ਬਣਾਉਣਾ ਦੂਜੇ ਦਾ ਵੀ ਗ੍ਰਾਫ ਬਣਾਉਣਾ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਟਰਸੈਕਟਿੰਗ ਗ੍ਰਾਫ ਬਣਾ ਦੇਣਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਹ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜੂਗਾ ਗ੍ਰਾਫ ਤੇ ਬਣਾ ਕੇ ਵੇਖ ਲਓਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਟਰਲੀ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜੂਗਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਠੀਕ ਹੈ ਕਰਨਾ ਉੱਦਾਂ ਦਾ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਹੈ। ਫੋਰ ਐਗਜਾਮਪਲ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਕੁਸਚਨ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਕੁਸਚਨ ਬਹੁਤ ਸੌਖਾ ਵਾ ਐਕਸ ਪਲੱਸ ਥ੍ਰੀ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਜ਼ੀਰੋ ਤੇ ਟੂ ਐਕਸ ਲੈਸ ਦੈਨ 14 ਠੀਕ ਹੈ। ਦੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਗਏ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਲਾਈਨ ਬਣਾ ਲੈਣੀ ਵਿਚਾਲੇ ਸੌਖਾ ਤਰੀਕਾ ਕਾਪੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਐਕਸ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ 3 ਉੱਧਰ ਜਾ ਕੇ ਮਾਈਨਸ ਦਾ ਬਣ ਗਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਜਾਂ ਉੱਧਰ ਲੈ ਜਾਓ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਵੇਂ ਕੀਤਾ ਵਾ ਵੀ 3 ਸਬਟਰੈਕਟ ਕਰ ਦੋ ਦੋਵੇਂ ਪਾਸੇ 3 ਸਬਟਰੈਕਟ ਕਰਨ ਨਾਲ ਐਕਸ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਮਾਈਨਸ 3 ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਛਾ ਜੇ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲਓ ਠੀਕ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਗ੍ਰਾਫ 'ਚ ਡਰਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ 0 ਇੱਥੇ ਪਲੱਸ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਹੈ
ठीक है, इधरले पास साढ़े को माइनस एक माइनस दो माइनस तीन, ठीक है, इधर कोई एक दो तीन हो गए, चलो आप लेना, ठीक है। ए वाला खाली होगा क्योंकि ग्रेटर देना कला, ठीक है, बाकी ए वाला ग्राफ है जरा इतों तक बना देना, थोड़ा डार्क लाइन चाहे डार्क ला लिया करो, जरूरी नहीं है इनू ड्रा करना, चाहे लाइन डार्क ला लो सानू शो हो जाए भी अं इतों तक जाने पे, ठीक है। ए आ गया माइनस तीन तो इनफिनिटी तक, ठीक है। हुण अगे चलते हैं, नैक्सट जिहड़ी नैक्सट इक्वेशन सी इधरले पासे आ जाओ, इत्थे डिवाइड बाय टू कर लो, टू एक्स डिवाइड बाय टू लैस दैन फोर्टीन डिवाइड बाय टू सैवन आ गया, यह एक्स आ गया एक्स लैस दैन की आ गया सैवन, सैवन तो छोटा यानी कि जीरो इत्थे होगी, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सैवन इदा कर लें, ठीक है, इतने जीरो ला लेने, वन हो गया टू हो गया थ्री हो गया फोर हो गया फाइव हो गया सिक्स हो गया सैवन हो गया, इतने लाओ गोल एवं करो इधरले पासे में, ये इधर नू जांदा वा, ठीक है। हुण देखो ध्यान नाल, जे कंबीनेशन करिए, एक पर रफ बनाउणा इत्थे कंबीनेशन कर दे दोनों का, ठीक है, इत्थे ले ली जीरो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ते सैवन, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ते सैवन, इत्थे आपां इहदे आला ला लिया ते इहदी एनू लाइन जांदी है माइनस इनफिनिटी तक, ए जाता वा सत तो लैके माइनस इनफिनिटी तो लैके सत तक, ऐदा लिखी दा हुंदा, उधरले उधर लिखी दे, जे इधरले एनू आवे तो आ पहला लिखी दा बाद लिखी दा, बस सीधी जी गल, ठीक है। अच्छा हुण देखो ध्यान नाल, हुण ये इधर नूं जांदा दूसरा जिहड़ा ग्राफ सी माइनस तीन माइनस दो माइनस तीन, ठीक है, इत्थे इत्थे आउंदा सी, इत्थों लैके ओह इधर नूं जांदा सी, ओह इनफिनिटी तक जांदा सी, ते इन्हां दा विचाला जिथे सांझा आया ओह इत्थों लैके इत्थों तक सांझा आया, तो माइनस तीन तो लैके सत, ठीक है, यह ओपन इंटरवल ते साडे कोले आंसर आ जाणा, पहला पहले क्वेश्चन दा आंसर माइनस तीन तो लैके सत तक, ठीक है, आ पिया पहला आंसर, क्लीयर होगी गल तां थोड़ी बहुत क्लीयर होई होगी, ठीक है। ओपन इंटरवल वाले बड़े क्वेश्चन असीं कीते आ, एक तुहानूं वड्डा क्वेश्चन करवा दिंदे आ, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन इक्को जिहे आ छोटे छोटे, ये भी मोस्टली इदां दे ही आ, पर कोई फ्रैक्शन वाला क्वेश्चन कर लैंदे, चलो 16 नंबर क्वेश्चन करवा दिंदे आ तुहानूं, ठीक है, ठीक है जी। वेखो असीं क्वेश्चन नंबर 16 करन लगे आ, पहली क्वेश्चन आह वा दूजी क्वेश्चन आ, ठीक है, पहली क्वेश्चन लई फ्रॉम वन फोर एक्स ओवर थ्री माइनस नाइन, ठीक है, सौखा तरीका यह है भी इन्हों दोवां दा इन्हों दे विचों एक्स वाले अलग कर दो, क्योंकि अलग अलग जो अलग अलग दिते होन इदा अलग अलग दिते होन उदों एक्स अलग कर दो, एक्स अलग करते माइनस हो गया, ए नाइन ओवर फोर माइनस उधर जाके प्लस हो गया उत्थे पहले ही प्लस पिया सी, ठीक है, एलसीएम लिया थ्री एक्स फोर एक्स माइनस थ्री एक्स, ठीक है, लैस दैन नाइन प्लस थ्री ओवर फोर, ठीक है, ए की है नाइन प्लस थ्री ट्वेल्व हों, कटा गया हूँ थ्री ना मल्टीप्लाई कर दो दोवें पासे की आ गया एक्स लैस दैन नाइन, ठीक है, ए तो कट्टे गए एक्स की लैस दैन की आ गया नाइन, इनू शो करना हो करा जीरो तो लैके नौ पॉइंट लवेंगे, नौ तो लैके इधर लैस दैन माइनस ट्वेंटी तक, तो यह आ गया माइनस ट्वेंटी तो नाइन, ए दा आंसर आया कले पर्टिकुलर इस चीज का आंसर आया, ठीक है, ये आ गया। उस तो बाद साडी सेकंड इक्वेशन आ सैवन एक्स माइनस वन ओवर थ्री माइनस सैवन एक्स प्लस टू ओवर सिक्स ग्रेटर दैन एक्स, ठीक है, हुण इहदा सौखा तरीका यह है एलसीएम ले लो, छे ते तीन आपस विच टेबल हुंदे आ, टू नाल थ्री नूं सिक्स नाल डिवाइड तां टू टू नूं मल्टीप्लाई करना सैवन एक्स माइनस वन नाल माइनस सिक्स नूं कीता सिक्स नाल वन ही हुंदा ते ओह उवें दा उवें ही आ गया ग्रेटर दैन एक्स, एहदे विच आ जिहड़ी ओह माइनस आ तां करके ब्रैकट पऊगी, सत्तू दुनी चौदह एक्स माइनस दो माइनस सत्त एक्स ते प्लस माइनस माइनस दो ओवर किन्ना आ गया छे ग्रेटर दैन की है एक्स। उस तो बाद चौदह चो सत्त कढे सत्त एक्स माइनस चार ओवर की है सिक्स ग्रेटर दैन की है एक्स,
मल्टीप्लाई 6 ना कर देनी दोवे पासे मल्टीप्लाई 6 ए दोवे कैंसिल हो गए उधर 6x बन गया 7x माइनस 4 ग्रेटर देन 6x जरूरी नहीं है इतना मल्टीप्लाई करने सीधा भी कर दे सीधा करा 6x है नू इधर लायो 7x माइनस 6x आ माइनस 4 आ नू उधर लायो प्लस दा 4 जदों भी तुसी प्लस जां जो मल्टीप्लाई माइनस ना करोगे जहां तुम रेसिप्रोकल करोगे ठीक है उदो जो सिंबल चेंज होने नहीं तो कुछ नहीं होना गा इन्होंने ठीक है अपन पहली एक्सरसाइज क्लीयर की गल ठीक है जिमें इधर उधर ले जाने प्लस माइनस करने कोई प्रॉब्लम नहीं होती एक्स ग्रेटर दैन की आ गया 4 ठीक है एक्स ग्रेटर दैन 4 आ गया ठीक है 0 1 2 3 4 लाइन थोड़ी ठीक है मेरी टेढ़ी जाती है सीधी बना लिया करो 5 6 7 ठीक है इतने 4 हो गया एंड सो ऑन टू असि इनफिनिटी रख दें ठीक है क्योंकि पता नहीं कितने जाना इन्हें ओके तो यह आ गया 4 तो लैके इनफिनिटी तक यह कि आया पहले का आया ही माइनस इनफिनिटी तो 9 तक ठीक है जे हूँ इन्होंने कंबीनेशन बनाइए इतने बना लें आप 8 9 ए 9 तो थले आया ही ऐ करके ए 4 तो ऊपर आया ता विच वाला हिस्सा जेड़ा सांझा जेड़ा कॉमन है इनदा ओ की है 4 तो लेके 9 तक ठीक है क्लोज इंटरवल नहीं होंगे ओपन होंगे क्योंकि दोवे लेस देन ग्रेटर देन सिंपल है ठीक है तो जे इनन नु प्रॉपर शो करना होवे फिर अपन देना पड़ेगा इतना काम यानी के करके एक इनन ग्राफ वखरे तौर ते भी शो करना पेगा आ तो आप ही रफ वर्क ले लिया ना ठीक है 7 6 7 8 9 10 जिन्हें मर्जी बना लो पर आप इन्हों शो करना ही इनू खाली ते इनू खाली ते बेच वाला हिस्सा भरिया है ठीक है ये हैगा वा साडा 4 तो लेके 9 तक ठीक है ये हैगा साडा 16 क्वेश्चन ठीक है तो ऐदा दे ये सारे दो दो इक्वेशन है उन्हां दे कंबीनेशन क्रॉस करके बनाना वा आंसर लेना वा ठीक है तो ये वाली एक्सरसाइज तुसी बनदी अज कंप्लीट कर लियो नेक्स्ट कल करांगे ठीक है कल तुहानू ग्राफ वाली एक एक्सरसाइज करावांगे जिहदे विच असीं ग्राफ बनावांगे इन्हां दे कंबीनेशन करके ठीक है फिर उस तों बाद साडी स्टेटमेंट वाली है दो एक्सरसाइज होर हैगीआं इहदे विच ध्यान नाल करो चैप्टर बहुत इंपोर्टेंट आ ते बहुत ही सौखा वा ठीक है ता ही तुहानू पहला करवाया वी तुहानू मैथ चलो मैथ वैसे इन्ना औखा नहीं हुंदा गा मैथ सौखा ही हुंदा वा ठीक है ते असीं इहनूं सौखा ही बना के चलना ते सौखा ही तुहानू लगूगा ओके थैंक यू वेरी मच जे कोई प्रॉब्लम आई ता की करना तुसी मेरे कोले परसनल नंबर ते मैसेज लिख के भेज देना क्वेश्चन दा नंबर जां पिक करके भेज दिओ ठीक है तुहाडे कोल मॉडर्न दा मैथ सारिआं कोल हैगा वा ठीक है दस दया करो जे कोई प्रॉब्लम आती क्योंकि एग्जाम है जेडे अगस्त हो जाने आपकी फुल तैयारी रखो नाल नाल ठीक है एक टेस्ट भी लवांगे इस वीक ठीक है तुहानू मैं ओहदी अनाउंसमेंट पहला दो तीन दिन पहला दे दूंगा ओके थैंक यू वेरी मच गुड बाय।